अभी खुल चुका है इसका ये। अब देखते हैं साउंड कैसे आता है। चल भाई स्टार्ट कर, साउंड कैसा आता है देखते हैं। अरे वाह यार, क्या पीस मार रही है गाड़ी, क्या साउंड है यार, मार के पूरा। तो इसको पहले न्यूट्रल में डालते हैं, इसका पहले अभी साउंड सुनते हैं। ठीक है, कैसा साउंड आता है इसका इसको न्यूट्रल करो। भाई? अब साउंड सुना रहा है, देखते हैं कैसा साउंड आता है अपनी बाइक का। न्यूट्रल हुआ कि नहीं हुआ? इसका गियर वेयर कहाँ दिखाता है रे? गियर पे कहाँ दिखाते हैं? ले बताओ, इसको ड्यूक 250 का गियर नहीं पता है। अरे ये किल स्विच ऑन नहीं करे थे यार, तो ये फर्जी गाड़ी है, माँ कसम भाई, मेरा तो ऐसे में ऑन हो जाता है। दादा अभी टकरा गया था यार। ये जीरो गियर, जीरो ये हाँ, एक स्विच में चालू हो गया ना। ये देखो, तो फिलहाल कुछ इस टाइप का आ रहा है अभी इसका साउंड। देख लो भाई, मेरे से इंस्पायर होके ये भी यूट्यूब चैनल चालू कर लिया है। क्या नाम है तेरा यूट्यूब चैनल का? एनके राइडर। एनके राइडर, ये उसी की गाड़ी है। एनके राइडर की। अब ये देखो साउंड सुनो। देखो बैक फायर मारता है भाई ये गाड़ी, देखना है। ये देखो बैक फायर मारता है। तो चलो अभी आगे का देखते हैं। अभी खुल चुका है इसका ये। अब देखते हैं साउंड कैसे आता है। चल भाई स्टार्ट कर, साउंड कैसा आता है देखते हैं। अरे वाह यार, क्या पीस मार रही है गाड़ी, क्या साउंड है यार, मार के पूरा। भाई मेरा दिल की धड़कन बढ़ा दी इसने। दिस माई हार्ट। देख रहे हैं? गाय दौड़ जाएगा। अरे भाई क्या साउंड आ रहा था, क्या साउंड है यार इसका, सच में मेरा दिल आ गया इसमें। दिल तो ऐसा भी था, बस खोलने की बात ना हम लोग ना। और क्या लाउड आ रहा है यार आवाज़, कुछ भी बोलो। और किसका चालू हो रहा है इधर? अच्छा उसमें है क्या? जोश निकाल दिए हैं, दोस्त निकाल दिया अपन लोग। देखते हैं और चालू कर दो, कैसा साउंड चालू करके सुनते हैं। देखो यार कैसा आ रहा है, कमेंट में। एक नंबर लाउड है भाई, लाउड है, लाउड है। इसमें ना वो लगाने की जरूरत ही नहीं है मेरे को, एग्जॉस्ट। क्या बोलते हो? क्या करेंगे? नहीं तो हम कैसा साउंड हेलमेट पहन के फ्लाई बाय दे, मैं वीडियो बना। हाँ सजा सीधा। अरे मेरे भी थोड़ा, मेरे मैं पहले कैसे? मतलब मैं से तू पहले। हाँ तो ठीक है ना, उधर से स्टार्ट कर। कैसे सुनना, मतलब? बस यहाँ से भाग जाना वहाँ तक। ठीक है, हेलमेट पहन के जाना ना। गाय दौड़ जाएगा देख के। हाँ थोड़ा सा साइड हट जाओ प्लीज। गाँव माता लोग तेरी पटाखा हो रहा है भाई। इधर से जाना प्यार से। हाँ अब देखो, स्पीड ज़्यादा हो गया क्या रे? एग्जॉस्ट निकाल के दिखाता हूँ। हटो साइड हटो। क्या गूंजता है भाई, भी नहीं मैं वीडियो में लाऊंगा तो दिख नहीं रहा। देख रहे हैं क्या बोल रहे हैं भाई लोग के सामने। ये अपना भाई रेडी हो गया, ये हो गया रेडी। रेडी हो गया। दिखा एंड्रॉइड पे। ये अपना बाइक का साइलेंसर यहाँ पड़ा है। चलो वेट कर। अच्छा वेट करो, अच्छा वेट करो। हैं साइलेंसर भारी है मेरा, चलो रुक जा, इसको बेचूंगा तो अच्छा खासा पैसा आएगा। इसमें बनेगा। उससे अच्छा बाइक दुकान में बेचूंगा तो 1000 रुपये जाएगा सारा ही ये। तो ये हो गया ये भी बात है। सेटअप रेडी। अरे सुनना, वैसा इसका पहले साइलेंसर ला घर में रख दे, विदाउट साइलेंसर के चला गाड़ी। क्या बोल रहा हूँ, महंगा मिलता है क्या ये? महंगा मिलता है? ओरिजिनल महंगा आता है कितना फिर भी? तो लेना ही मत, स्लिप ऑन लगा दे। सुनना, इसको ना इतने में रखना ना, इसको उसमें मत स्लिप ऑन करना। मतलब? ठीक है, स्लिप ऑन मतलब भाई कमेंट करके बताओ, मेरे को नहीं पता। आता है ना बे 1500-1600 का डायरेक्ट आएगा इसकी। डायरेक्ट अल्ट्रा फैब्रिक हो गया। चलो चलो अब चलाएं। चलाएं, चालू करो।
ये गाड़ी में बैठा है, मेरा गाड़ी चौका पूरा बैठ जाता है, लगता है मेरी गाड़ी छोटा लगता है इसके सामने। भाई कमेंट करके बताओ यार, यहाँ तक आवाज़ आ रहा है ना भाई? बंद कर दे रहा है ये, क्या लाउड है वे ना। अरे भाई आजू बाजू का सेक्रेटरी लोग आ जाएंगे, लावा कौन है इधर, बाल निकालो सबको। लाउड कहिए ना, नहीं तेरा। अबे धुआं कैसे फेंक रहे हैं, ये आ रहा है भाई। तेरी तो, मेरा बाइक का लाउड देखो कितना है। इसको बोलते हैं असली पावर KTM ड्यूक 250। तू 390 लाएगा, तू मत ही आना भाई। ये व्हीली मार रहे, क्या मार रहे? स्टॉप ही मार रहा है यार ये तो। क्या लाउड है रे, कैसा है? भाई मैं एक बार चला के मजा आ गया भाई। लाउड है सही में? कितना लाउड है रे? बहुत ज़्यादा भाई, हेलमेट पहनने के बाद पता चलता है ना कितना लाउड है वो। बना ना वीडियो पूरा, मेरे में भी बना है। सुन ना, हेलमेट डाल देना, हेलमेट डाल देना यार। अबे तो मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ ऐसे। तो ठीक है ना, हमारे वीडियो में तो आता है ना मजा। हमारे में तो आएगा ना भाई, मजे ही मजे। डाल दे तो भाई, हेलमेट दे दे उसको। तो देख इसका भाई, ये लवारिस पड़ा है यार, देखो कोई उठा के लेके जाएगा इसको। अरे वाह यार, 250 रखा करके। चीज बढ़िया है, इसमें खर्चा इतना है ना हाँ कि ये भाई बस अफोर्ड कर सक रहा है। हाँ चीज़ तो बढ़िया है भाई, पे खर्चा इतना है ना पूछो मत भाई। जहाँ पारे इसमें खर्चा कितना है ना यार, मेरे बाइक में कितना खर्चा है साला, महीने का तो 10-15 कहीं नहीं गया मेरा, लो बताओ। निकलने का भी मन नहीं करता इतना गर्मी। अच्छा सॉरी, कम ही बोल दिया क्या? सॉरी, मतलब 20 चल देता है। हमेशा टिप टॉप रख रहता हूँ हमेशा मैं, पूरे चौथा से शुरू से आखिरी तक। मारूं क्या मेरे गाड़ी में एक मारेगा? मार फिर मारे। अरे देखो भाई, उसको भी जोश आ रहा है गाड़ी पकड़ते ही। लौड़ा गान फाड़ दिया। मत चले जाना भाई, एक बार ये गड्ढा देख लो, कितना बड़ा गड्ढा है ये। तेज चलावे गाड़ी, चलाना रे। जा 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 जा, तकाओगे धीरे धीरे मोल लेना। ये गड्ढा देख रहे हो, ये इसकी सेटिंग है। अरे यार एक ही बात करता है, पहले सेटिंग दादा, कंट्रोल एक नंबर बना यार। अरे मैं मारता हूँ एक बार व्हीली, टॉपिक नहीं आता एकदम ज़्यादा हीरो मत। तो चलते हैं अब। ये आ गए फिर से अपन 250 में आए, साउंड सुन लो भाई। चलो ये देख, ये ड्यूक में भाई पता नहीं फ़ैन इतना ज़्यादा जल्दी चालू क्यों हो जाता है, बस चालू ही क्यों गाड़ी और फ़ैन चालू हो गया। चलो भाई, चलो गाइस, ये देख लो मेरे भाई लोग, चलो चलो।